एक छोटा सा गांव। वहां रहता था एक मेहनती बंदर मंकी, जो इंसानों की तरह काम करता था। उसके पास थीं दो प्यारी सी गायें, काओ काओ। वो रोज खेत में मेहनत करता, फसल उगाता। जब फसल तैयार होती, वो अपनी बैलगाड़ी में भरकर बाजार ले जाता और बेचता। फिर वो कमाए हुए पैसों से गांव के गरीब लोगों की मदद करता। लेकिन किसी ने उसका वीडियो लाइक नहीं किया, ना कमेंट, ना सब्सक्राइब। अंत में बंदर अकेले बैठकर रो रहा था।